सुहाग रात में आई खांसी तो दुल्हन हुई फरार। सुहाग रात में आई खांसी तो दुल्हन हुई फरार। हद हो गई यार, हद हो गई यार। 7 जन्म रिश्ता निभाने वाली एक खांसी में भाग गई यार। एक खांसी में भाग गई यार। क्या होगा यार अब कोरोना की वजह से, बंद करेगा सरकार। भाई वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट ज़रूर करना और शेयर ज़रूर करना। नए आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना चैनल और लाइक ज़रूर करना। जय हिंद।